सो हेलो गाइस, अभी हम स्टार्ट कर चुके हैं एक न्यू जर्नी और बने रहिए ये शॉर्ट सीरीज़ में। एंड मैं आपको बताऊंगा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। बेसिकली मैं अभी निकल चुका हूँ मुंबई से, एंड मुंबई से मैं अभी पहुँच चुका हूँ मध्य प्रदेश। सो आप यहाँ से ही गेस कर सकते हो कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। एंड अभी मैं ट्रेन में हूँ, स्लीपर क्लास में। एंड अभी मॉर्निंग का समय है। अभी आप देख सकते हो ये मध्य प्रदेश में हूँ। मैं अभी भोपाल से निकल चुका था एक आधे घंटे पहले, और अभी अभी मैं मध्य प्रदेश में हूँ, तो आप गेस कर सकते हो।